लगाइए, ऐसे ऐसे भिजा कर एकदम से ठीक एकदम फोल्ड भी आएगी, ऐसे रहेगा, गर्दन को कुछ नहीं करना, ध्यान रखिए ऐसे ना रहेगा। ठीक है, इसको फोल्ड भी, ठीक है, ऐसे ही करिए, ठीक है, ऐसे ना करिए दोबारा, इसको कड़क मत कीजिए, नॉर्मल रहेगा, इसको ऊपर कीजिए थोड़ा सा ऊपर कीजिए, हाँ ठीक है, ऐसे देखिए, खड़े रहिए थोड़ा सा, ठीक लग रहा है।